Hello everyone, welcome back to my channel God Health and Beauty. Friends, आप लोगों को तो पता ही है different spices and herbs are used for treating different medical conditions. So उसी में से एक है जायफल. जायफल को हम इंग्लिश में बोलते हैं नटमेग. जायफल जो होता है वो जायफल की ही ट्री से मिलता है. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ देसी नुस्खा जिससे आप अपने बेबीज़ को विंटर्स से प्रोटेक्ट कर सकते हो, कोल्ड से प्रोटेक्ट कर सकते हो, क्योंकि सर्दियाँ आ चुकी है और बहुत ज़रूरी है कि हम अपने बेबीज़ को ठंड से प्रोटेक्ट करके रखें, और स्पेशली उन बेबीज़ को जिनकी ये फर्स्ट विंटर है. सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी ये वीडियो एंड तक देखें, क्योंकि इसमें मैंने मेथड भी बताया कि आप कैसे जायफल का पेस्ट बनाएं. एंड आई वुड रिक्वेस्ट यू टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल गॉड हेल्थ एंड ब्यूटी. और उसके साथ में एक रेड कलर का बेल आइकन होगा राइट हैंड साइड में, उसको प्रेस करें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपके पास आती रहे. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सो पेस्ट बनाने से पहले मैं सबसे पहले आपसे जायफल के क्या क्या गुण हैं, क्या क्या बेनिफिट्स हैं, हम बेबी को जायफल देंगे तो क्या क्या उसके लाभ हैं वो डिस्कस कर लेते हैं. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट है कि छोटे बच्चे हैं उनके पेट में बहुत जल्दी गैसेस हो जाती है. सो उस केस में हम जायफल का पेस्ट अगर बेबीज़ की डाइट में ऐड करेंगे तो जो स्टमक क्रैम्प्स हैं या कोई बेबी के पेट में कोई पेन हो रहा है, सो जायफल की मदद से वो क्योर हो जाएगा. ओके, नाउ सेकंड है कि इन केस क्रैम्प की वजह से या पेन की वजह से बच्चा सो नहीं पाता, क्रैंकी हो जाता है, अब हम जायफल ऐड कर देंगे, बच्चे के पेट में से ये सारी गैसेस वगैरह ठीक हो जाएंगी, तो डेफिनेटली वो अच्छे से सोएगा. सो इट कैन हेल्प ए चाइल्ड टू स्लीप बेटर. अब जायफल और किस चीज़ में मदद करता है, तो अच्छा, छोटे बच्चों में क्या होता है कि उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उतना ज़्यादा मैच्योर नहीं होता, तो उनके साथ इनडाइजेशन की प्रॉब्लम अक्सर लगी रहती है. वो प्रॉब्लम भी जायफल के थ्रू क्योर की जा सकती है. देन है इसमें बच्चों के ग्रोथ में बहुत हेल्प करता है. वो कैसे? बच्चों की एपेटाइट इंक्रीज़ करने में हेल्प करता है. बच्चा बहुत कम खाता है 6 मंथ्स के बाद. जब हम सॉलिड स्टार्ट कर देते हैं तो बच्चा बहुत कम खाता है, बच्चों की डाइट बहुत कम होती है. अगर हम जायफल ऐड करते हैं तो एपेटाइट बढ़ती है. सो इट हेल्प्स इन द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ अ चाइल्ड. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, हम जायफल ऐड कर देते हैं बच्चों की डाइट में तो कोल्ड एंड कफ को से भी रेजिस्ट करता है जायफल. अब हम चेक कर लेते हैं कि हमें कैसे पेस्ट बनाना है इसका. बट उससे पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि जो बेबी 6 मंथ्स अबव हैं उन्हीं की डाइट में हम जायफल ऐड करेंगे. 6 महीने से छोटे बच्चों को हम जायफल नहीं देते बिकॉज़ जायफल बहुत ही गर्म होता है. और हमें कितना देना है, किस क्वांटिटी में देना है, तो छोटे बच्चे जो कि 6 मंथ्स प्लस हैं उनको हमें ओनली 0.5 ml देना है. 0.5 ml देंगे हम मिल्क में, या बॉइल्ड वाटर होता है, बॉइल्ड वाटर ठंडा किया हुआ, मतलब ल्यूक वार्म वाटर, ठीक है, उसमें मिला के हम 1 स्पून देंगे. पूरा 1 स्पून नहीं लेंगे, 0.5 ml को लेंगे केवल. Okay, now what are the things we require in making the paste? First of all, हमें एक सिल लेना है जिस पे हमें जायफल हम घिसेंगे. सेकंड, हमें मिल्क लेना है, वो कोई भी मिल्क होगा, ब्रेस्ट मिल्क और फॉर्मूला मिल्क, कोई भी मिल्क चलेगा. देन हमें एक क्लीन बोल एंड 1 स्पून चाहिए एंड 1 जायफल चाहिए. ये सारी प्रिपरेशन हमें एक क्लीन जगह पे करनी होगी, हमें सारी चीज़ें एक साथ रखनी होगी.
अब हम चेक करेंगे कैसे हमें पेस्ट बनाना है। वी नीड टू इंश्योर दैट जो जिस पे हम डायपर को घिसेंगे वो बिल्कुल ही क्लीन एंड ड्राई होना चाहिए। देन मैंने थोड़ा सा मिल्क लिया है, इसमें मैं जायफल का पेस्ट बनाऊंगी, या आप फॉर्मूला मिल्क भी ले सकते हैं, और बेस्ट है कि मदर्स ब्रेस्ट मिल्क भी ले सकते हैं। 1 जायफल लूँगी मैं, और उसका 0.5 ml का हमें पेस्ट बनाना है। अब मैं इसे रब करूँगी, सर्कुलर मोशन में रब करूँगी एंड 2 4 मोशन में रब करूँगी, इस तरीके से। ये मेरा पेस्ट बन गया है। अब मैं एक क्लीन स्पून लूँगी और उसमें मैं 0.5 ml ऐड कर लूँगी। जो मेरा पेस्ट बच जाएगा उसे मैं डिस्कार्ड कर दूँगी, और जो जायफल है उसे वॉश करके ड्राई करके मैं रख लूँगी, जो कि नेक्स्ट डे काम आ जाएगा अगेन पेस्ट बनाने के लिए। समर्स में हम ये एक बार दे सकते हैं एंड विंटर्स में हम ट्वाइस अ डे दे सकते हैं, और बेटर होगा कि जब बच्चा सोने जा रहा है उससे पहले आप दें, तो उससे नींद अच्छी आती है बच्चे को। ये देखिए मैंने इसमें फॉर्मूला मिल्क ऐड कर दिया है। सो मेरा ये पेस्ट प्रिपेयर हो गया, एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।